चेक करो इसका गाइस। गाइस वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग आज के थ्रॉटल। कैसे हो आप सभी? आई होप आप लोग सभी अच्छे होंगे। और गाइस अभी सुबह का टाइम है और हमारा पिछले वीडियो पे बहुत अच्छा आप लोग ने रिएक्ट किया, मुझे बहुत अच्छा लगा। बस आप लोग अपना प्यार बरसाते रहो गाइस। और हमारा 600 सब्सक्राइबर डन हो गए हैं भाई। आप लोग बस प्यार दिखाते रहो तो 1K जल्दी हो जाएंगे। और भाई अभी हम लोग जा रहे हैं थोड़ा सा कॉलेज, बिकॉज मुझे कॉलेज में कुछ थोड़ा सा काम है, तो फिर जाते हैं कॉलेज। उसके बाद बाकी देखो गंदा है बिकॉज भाई बारिश उरिश हुई है, जिसके कारण मैं अभी वॉश नहीं किया हूँ, बट करूँगा। चलो गाइस चेक करो इसका गाइस। और ये गाइस मैं डीवी किलर निकाला हुआ हूँ बिकॉज डीवी किलर का जो स्क्रू था पता नहीं कहाँ गिर गया, जिसके कारण अभी विदाउट डीवी किलर है। और साउंड चेक करो गाइस, जब कोल्ड अप स्टार्टअप होता है, कोल्ड स्टार्टअप होता है भाई, तो क्या गजब साउंड करता है गाइस। देख सकते हो पूरा फ्लिप फ्लो। देखो गाइस साउंड चेक करो। फिर हम लोग को मिलते हैं डायरेक्ट मोटो ब्लॉगिंग सेटअप के साथ और रोड पे। गाइस हम लोग अभी आ चुके हैं अपने बाइक पे और सुबह का टाइम है गाइस। मौसम देखो लग रहा है देखने से कि थोड़ा बारिश जैसा। बाकी साउंड चेक करो गाइस, क्या बेसी साउंड है गाइस। होता है कि हाँ कुछ सुपर बाइक जैसा। गाइस अभी तो उतना ये नहीं है कि मैं कोई सुपर बाइक अडॉप्ट करूँ, तो मैं अपने वेपन को ही सुपर बाइक बना दिया हूँ। बट आप लोग इन फ्यूचर आप लोग प्यार दिखाओगे तो आई प्रॉमिस भाई, आप लोग अपना प्यार अच्छा बरसाओगे तो आई प्रॉमिस कि एक दिन अपने गराज में भी एक सुपर बाइक जरूर। लेकिन भाई जब तक आप लोग प्यार नहीं दिखाओगे गाइस, फिर कोई फायदा ही नहीं है। बिना आपके सपोर्ट और बिना आपके प्यार के हम लोग कुछ नहीं कर सकते गाइस। एक टाइम पे भाई तगड़ा रिएक्शन मिला रहा हम लोग को। और कॉलेज जा रहे हैं बिकॉज गाइस हम लोग का कॉलेज में कुछ रजिस्ट्रेशन का वर्क चल रहा है और आज हमें पता चला है कि आज ही मेरे लास्ट डेट है, जिसके कारण आज जा रहे हैं गाइस। मतलब बस गाइस बारिश ना हो जाए इसी चीज़ का टेंशन है। बारिश हो जाएगा तो भाई पूरा मूड चिड़चिड़ा हो जाता है। देखते ही हो आप लोग रोड, और एक तो मेरे घर साइड का रोड भी क्या होता है, कॉलेज में क्या है, कितना भीड़ है, कितना टाइम लगेगा, अब तो वो कॉलेज आने के बाद ही पता चलेगा। लगा है भाई, बहुत तगड़ा है भाई।
फिर देखते हैं क्या होगा। आप लोग को अपना वर्क कंप्लीट करने के बाद अरे चलो गाइस बाइक को कहीं लगाते हैं सही जगह, जहाँ मिल जाए प्लेस। और इधर उधर लगाने से क्या ना बहुत भाई लोग बाइक के साथ छेड़छाड़ करते हैं, तो भाई वो सब मुझे पसंद नहीं है, बाइक के साथ हमारे कोई छेड़छाड़ करे। बाकी देख ही सकते हो हमारे रिएक्शन तो कॉलेज में लग रहा है, कहीं खाली जगह देख चलो गाइस फिर मिलते हैं आप लोग को अपना वर्क कंप्लीट करने के बाद। बाकी अपना बाइक यहाँ लगा चुके हैं और फिर मिलते हैं आप लोग को डायरेक्ट, ठीक है गाइस हम लोग का जो वर्क था वो हो गया है। और बाकी आप देखो इसमें तो टाइम नहीं दिखा होगा, इस पर दिखाते हैं, देख लो 1:12 हो रहा है। और गाइस बहुत ही ज़्यादा भीड़ भाड़ था यार, मतलब क्या ही बोलें, मतलब सुबह के हम मतलब मान के चलो 9 साढ़े 9 बजे आ गए थे, और अभी देख लो कितना। और बाकी गाइस फिर चलते हैं घर, निकलते हैं। कंपनी करके देता है वो तो कुछ सोच समझ के ही देता होगा, क्योंकि अगर ये चीज़ सही होता तो शायद कंपनी खुद फिटेड करके देता। बिकॉज जब उतना पैसा ले रहा है तो ये भी करके देना चाहिए था। मतलब एक महीने से अगर देखोगे कंपनी की तरफ से ये सही चीज़ नहीं है। बट अगर आपको शौक है गाइस, ठीक है, साउंड का कुछ ज़्यादा, तो आप लगवा सकते हो कुछ ज़्यादा इस पर। ऐसा नहीं है कि ज़्यादा इंजन को ये करता। हाँ, अगर आप ज़्यादा इसको एक्सीलेटर कुछ ज़्यादा इसका करते हो, ठीक है, तो इस पर क्लच प्लेट और ये सब कुछ ज़्यादा ही जल्दी आपका डैमेज हो सकता है। प्रभाव नहीं पड़ता है बट उतना भी नहीं पड़ता है। और अगर आपको जब बहुत ज़्यादा डर लगता है और आपको शौक आपको लगवाना भी है तो फुल सिस्टम मत लगवाओ, आप ये सिलिकॉन लगवा लो अपना एग्जॉस्ट, तो उससे उतना कोई असर नहीं है। और बाकी का अगर साउंड चाहिए तब तो आपको फुल सिस्टम ही लगाना पड़ेगा, बिकॉज फुल सिस्टम में जो साउंड होता है वो डबल हो जाता है सिलिकॉन से। और बाकी और मैं तो सजेस्ट करूँगा गाइस, जो भी अगर एग्जॉस्ट लगाना चाहता है तो प्लीज़ आप लोग डीबी किलर वाला ही लगवाएं, बिकॉज कि कहीं प्रशासन का डर ना हो। जहाँ अभी टाउन सिटी में जाओ तो अपना डीबी किलर इंस्टॉल चलो अपने वीडियो को यहीं एंड करते हैं और जल्दी से घर भागते हैं गाइस, बिकॉज बारिश स्टार्ट हो गया, देख सकते हो बारिश पूरा स्पॉट देख सकते हो, ठीक है। तो यहीं पे अपने वीडियो को एंड करते हैं और ऐसे ही सब अच्छे से रहना गाइस, खाते पीते स्वस्थ रहो और सेफ राइड करो गाइस। और फिर ऐसे ही अपना प्यार सपोर्ट दिखाते रहो, जल्दी से हमारा 1K कंप्लीट करो, ठीक है गाइस। और चलो फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट एक अच्छे वीडियो के साथ गाइस। तो यहीं पे अपने वीडियो को एंड करते हैं, टाटा बाय बाय, सी यू।